असरार गो नाजरीन शाम चे 7 बजे तो कशर खबर नामे हेत छुस बे साहिल अमीन तुहंदिस खदमतस मंज हाजिर तो खबरन हुन तफसील जानने ब्रो अख नजर चन खास खास खबरन पे वर्मलिस में फौज तो पुलिस तरफ मुश्तरक प्रेस कॉन्फ्रेंस सन्स उड़ी में सरहदस नजदीक बार मकदार में हथियार तो गोल बारूद बरामद पुलिस कशन पंडितन हिफाजत यकीनी बनावनी सठा जरूरी पीएम पैकेज तहत काम करने वाले मुलाजमन हिंद मसला हल तलब गुलाम नबी आजाद तो मनफी सियासत कर वाले सियासतदान सियासत खत्म जम्मू कशीर तमीर तरक्की भारतीय जनता पार्टी हूं मंशूर तरुण चुग तो नाजरीन पेश खबरन हूं तफसील शुमाली कशीर हिंदिस हथलंगा सेक्टर ओडी मज यत रात पुलिस तो फौज तरफ मुश्तरक कार्रवाई दौरान बार मकदार में हथियार बरामद करना आव तज आज पुलिस तो फौज तरफ वर्मलिस में प्रेस कॉन्फ्रेंस में साज करना आमुत यह दौरान तफसीलात फराम करान वन आव जिस मुसदिक इतला मिलनस पे रात फौज तो पुलिस तरफ हथलंगा इलाक में तलाशी कार्रवाई अमल में अन्न आम यह दौरान बार मकदार में हथियार तो गोल बारूद बरामद करना आव ये जन फौज तो पुलिस तरफ वन आव जिस बड़ कार्रवाई तो कामयाबी There are some areas like this area where Hathlanga, where we have houses ahead of the LC fence, closer to the line of control. And because of the movement of the people right to the line of control and the kind of terrain that is obtaining, such attempts are reported from time to time. The first input had come in about 2 weeks back from multiple agencies, whether it was the central or the state intelligence agencies or the military intelligence or our own local sources. And hence the battalion had put in that grid, which was there for about a week. Some suspected movements which were picked up on the surveillance grid were followed up with detailed searches about a week back. However, that did not result in any action. How last night's input prior to the search, the movement which was seen close to the launch pad was then followed up with a detailed search in the morning leading to the recovery which is displayed in front of you. While there is great synergy in the intelligence agencies in terms of giving us the inputs which are then corroborated by our own sources on ground and the cooperation of the local people, but in the deployment, integration with the border security force and in operations in with Jammu and Kashmir police, I think the results are there for you all to see. Thank you. Jai Hind. 14 AK rifles, 20 pistols, 1 M16 rifle, 76 hand grenades, about 1226 rounds of AK, 484 rounds of 9mm, 15 kgs of drugs and 10 more packets of suspicious narcos recovered from either the LC or close to the LC in about 6 to 8 operations which have been conducted during the year. Druz duniyas mein yet aaj is sehat mazhab manan walo loko tarp Christmas tehwar manavan chiwan ta jo Gulmarg mein aaj amwal Gulmarg cable car tarp taqreeb hun saaz karna amut yet mazhab makam ke zimdaro alaw sayani bad tadad shirkat kar yet sayaw tarp wan aaj timan 60 khushi sapz mein jis sayati mukam Gulmarg mein che timan yet tehwar mananuk mauk faram sapz mut ta jo sayaw tarp wan amut je Gulmarg mein Christmas manavnas mein che timan ak alag lutup amut yel jan sayaw tarp doi men lukan te wan aaj tum gasan जिंदगी मं अट वादी हूं सर कर कुदरती खूबसूरती सुतफ अंदोज सपदन सबसे पहले सभी को अस्सलाम वालेकुम मेरा नाम तान्या जैन है हम लोग मध्य प्रदेश इंदौर से हैं तो हम लोग सारे भाई बहन आए यहाँ पे एंड कल हम लोग सोनमर्ग गए थे और आज गुलमर्ग आए तो गुलमर्ग तो बहुत ही ज़्यादा सुंदर है मतलब फोटोज में आप इतनी जस्टिफाई नहीं कर सकते इसकी खूबसूरती जितनी आंखों से देखने में लगती है एंड केबल राइड का एक्सपीरियंस आपको करना चाहिए हमने फेस टू की भी करी है अभी हम वहाँ जाएंगे यहाँ पे सबसे बेस्ट जगह अगर आप न्यू ईयर और मेरी क्रिसमस अगर बना सकते हो तो आप लोग यहीं आइए बहुत ही ज़्यादा अच्छी जगह है और मतलब सीरियसली इतना हेवन वाली फीलिंग आती है यहाँ पे और यहाँ का टूरिज्म बहुत अच्छा है मेरे को बहुत ही लोग भी अच्छे लगे बहुत कोऑपरेटिव है बहुत ज़्यादा अच्छे लोग हैं है ना राजा भैया हमारे टूर गाइड हैं और तो मेरे को बहुत ज़्यादा ही अच्छा लगा है इतनी ज़्यादा हाइट पे और सेकेंड फेज तो पूरा इंडिया में सबसे ज़्यादा हाइएस्ट पीक पे है और अभी सेकेंड फेज जाने वाले हैं हम लोग
और काफी ज्यादा अमेजिंग लग रहा है यहाँ पे। हम वेस्ट बंगाल के रहने वाले हैं, अब तो समझ ही गए हैं कलकत्ता से क्यों आए हैं। और हम यहाँ पर अभी तो क्रिसमस का मौसम है पूरा, और इधर ये इतना सुंदर सजावट है अंदर, और हम जब गए बहुत अच्छे से स्वागत किया गया, बच्चों को बेलून ये भी दिया गया, बहुत सुंदर प्रोग्राम हो रहा है और आगे भी ऐसा ही होना चाहिए। हम दोबारा आएंगे, उम्मीद है सब यहाँ पर आए और ऐसे ही प्रोग्राम देखे। देखिए हम टूरिज्म डिपार्टमेंट जो है हमेशा यहाँ पे विंटर में प्रोग्राम्स करता है, कार्निवल्स करता है, एडवर्टीजमेंट्स करता है। इस बार केबल कार की तरफ से एक इनिशिएटिव यहाँ पे हमने कर लिया, हमने यहाँ पे क्रिसमस में इंतजाम कर लिए। यहाँ पे क्रिसमस में हम एक स्पेशल अपीयरेंस देना चाहते थे आज गुलमर्ग गंडोला को, उस कॉन्टेक्स्ट में हमने एडवर्टीजमेंट्स भी कर लिया, उस कॉन्टेक्स्ट में हमने कैबिन्स को सजाया हुआ है, उस कॉन्टेक्स्ट में हम रिफ्रेशमेंट्स भी दे देंगे टूरिस्ट को। कोशिश यही हमेशा है कि हमारी कि गुलमर्ग को प्रोजेक्ट किया जाए एज एन एडो फॉर कम्युनल हारमोनी। उसके अलावा हम हमेशा यहाँ पे कोशिश करते हैं कि इंफ्रास्ट्रक्चर इंक्रीज़ करने की, इंफ्रास्ट्रक्चर टूरिस्टों को मुताबिक बनाने की। हमने एक्स्ट्रा डिप्लॉयमेंट किया हुआ है यहाँ पे, हम एक्सट्रीम कोशिश कर रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा टूरिस्ट्स को हम यहाँ पे राइड्स देंगे और उनको हम एंजॉयमेंट करें। डेमोक्रेटिक आज़ाद पार्टी सरबराह गुलाम नबी आज़ादन आज श्रीनगर में जरा इबलाक सवाल जवाब दिवान वन मौजूद सरकार पज पंडित हिफाजत यकीनी बनाने सवाल संजीद कदम तुलन युद्ध पी एम पैकेज तहत कम कर वाल मुलाजमन मज पद सपुद तशवीश दूर कर। इलेक्शन पे बात, इलेक्शन पे तो हम 6 साल से इंतजार कर रहे हैं। पार्लियामेंट में मैंने इतने साल बताया इलेक्शन करो इलेक्शन करो, इलेक्शन नहीं हो रहे। कभी पंचायत का ये दिखाते हैं, कभी बीडीसी का, कभी डीडीसी का, लेकिन जो असली इलेक्शन है वो असेंबली का है। डिले क्यों हो रहा है? ये वो जाने जो हुकूमत चला रहे हैं, उन्होंने हैंडीकैप बना दिया यहां पे। हैंडीकैप नहीं, खत्म ही किया। आजाद साहब, कश्मीरी पंडित के लिए गवर्नर साहब का एक स्टेटमेंट आया, उस हवाले से क्या कहना चाहेंगे आप? मैंने गवर्नर साहब का स्टेटमेंट नहीं सुना, मैंने कोई स्टेटमेंट नहीं सुना। सर, उन्होंने कहा दे शुड रिज्यूम देयर ड्यूटीज। नो पे नो, मैंने कोई उनका स्टेटमेंट नहीं सुना, लेकिन मेरी शुरू से ये राय है कि कश्मीरी पंडित उनको नौकरी देने का भी मेरे वक्त में ही हमने वो प्रपोजल दिया था मनमोहन सिंह जी को, मैंने चीफ मिनिस्टर, तो वो हो गया था सैंक्शन। 6,000 लोगों की नौकरियां लगनी, 3,000 मेरे वक्त में ही लगी थी। हम 6 की 6,000 की करते थे, लेकिन आते नहीं थे यहाँ डर के। वो 6,000 भी एक मुश्त नहीं आए, थोड़े थोड़े करके आए, लेकिन उस वक़्त कश्मीरी पंडितों को कोई छेड़ता नहीं था। बदकिस्मती से बीच बीच में कई वारदातें हुई, इसलिए जान सबसे ज़रूरी है। तब तक मेरा ये कहना है कि कश्मीरी पंडितों को उनको जम्मू भेजना चाहे सेफ जगह तबादला करके, जब हालात ठीक हो जाएं उसके बाद वापस आए। अब नौकरी ज़्यादा ज़रूरी है कि जान? जान ज़रूरी है। अब ये मुझे नहीं मालूम क्या है गवर्नमेंट का रवैया, लेकिन मैंने हर जगह यही बताया है कि अगर हमारी गवर्नमेंट आएगी तो हम तो यही करेंगे। पहले नाजरीन कोशिश खबरनाम जारी है, तो निमो तजारती वक्फ़।